हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आप लोगों का चिर परिचित दोस्त आपकी सेवा में उपस्थित हूँ। दोस्तों, आज हम यह वीडियो इसलिए लेकर आए हैं क्योंकि बहुत से लोग हमारे देश में हर घर में टाइफाइड, मलेरिया जैसी बीमारी से परेशान रहते हैं। अगर थोड़ा सा उन्हें बुखार हो जाता है तो वे डॉक्टर के पास सीधे जाते हैं। डॉक्टर क्या कहते हैं कि आप अपना ब्लड टेस्ट कराइए। ब्लड टेस्ट होने के बाद उनके शरीर में जो खून टेस्ट होता है तो कहते हैं आपको टाइफाइड हो गया है, मलेरिया हो गया है और आपका हीमोग्लोबिन कम है। अनेक प्रकार की समस्या आपको बताते हैं। कहते हैं कि 21 दिन 1 महीने आपको इलाज चलेगा और आपको रोज़ाना दवा खाना पड़ेगा। 5 से 10 इंजेक्शन आपको रोज़ाना लगवाना पड़ेगा। तो आपको इतना ज़्यादा प्रभावित कर देते हैं कि आप परेशान हो जाते हैं दवा खाते खाते। लेकिन आपने कभी यह सोचा है कि अंग्रेजी दवा जो हम खाते हैं वे हमारे शरीर पर कितना नुकसान करता है? क्योंकि जब भी टाइफाइड, मलेरिया में दवा लोग चलाते हैं तो नीमोसलाइड पैरासीटामॉल टैबलेट ज़रूर चलाते हैं एंटीबायोटिक टैबलेट के साथ। और उसी नीमोसलाइड पैरासीटामॉल जो है, अगर आप 5 दिन से अधिक दिन उसका सेवन करते हैं तो आपके शरीर में अनेक प्रकार की किडनी पर हानिकारक करते हैं। तो दोस्तों, इन सारी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए आज हम यह आयुर्वेदिक नुस्खा लेकर आए हैं। क्योंकि यह जो आयुर्वेदिक नुस्खा है इसका नाम है कंजा। कंजा का पेड़ आप लोगों ने सुना होगा या देखा होगा कि भारत के हर स्थानों पर आसानी से मिलने वाला यह पौधा है। 5 से 10 फीट लंबे होते हैं और पतले इनके पौधे होते हैं और इनके पौधे में अनेक प्रकार के कांटे होते हैं। हर डालियों में कांटे रहते हैं और पत्तों के बगल में भी कांटे होते हैं। दोस्तों, इसका सेवन कैसे करना है हम आपको बताते हैं। अगर आपको बार बार बुखार हो रहा है, आप दवा खाते खाते थक जा रहे हैं, तो आप इनके पत्तों को तोड़ लीजिए। कुछ पत्ते को तोड़कर कम से कम 1 मुट्ठी पत्ते को तोड़ लीजिए। तोड़ने के बाद आप उसे पीस डालिए। पीस डालने के बाद आप उसे 1 गिलास पानी या आधा गिलास पानी में उसे डाल दीजिए। डालने के बाद आपको 1 गिलास टोटल आपको रस लेना है। पानी मिलाकर आधा पानी और आधा इसके पत्ते का जो रस रहेगा, यानी कि 1 गिलास आपको बनाना है। बनाने के बाद आपको आधा गिलास उसे जला देना है। जलाने के बाद आपको सुबह शाम केवल सेवन आप करते हैं तो आपके सभी प्रकार के बुखार, दोस्तों मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि 1 दिन में आपको इतना असर कर देगा कि आपके सभी भी बुखार, सर्दी, जुकाम, खांसी आधा जड़ से ख़त्म हो जाएगा। अगर आप नियमित रूप से 4 से 5 दिन इनका सेवन करते हैं खाली पेट सुबह शाम, तो आपके सभी टाइफाइड, मलेरिया, चिकनगुनिया जैसे बुखार जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। केवल दोस्तों आपको 5 दिन इसका सेवन करना है। ना आपको कोई पैसा लग रहा है, ना कोई खर्च। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, अधिक से अधिक यह वीडियो अपने दोस्तों और मित्रों के फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर कर दो।